बहन अरे तुम मोबाइल देख रही हो। चलो मैं क्या कहती हूँ ना, आज होली है वैसे भी चलो आज एक वीडियो शूट करें। मैं कैटवॉक करूँगी, तुम वीडियो शूट कर देना। हाँ ठीक है, चले जाए। चलो ये क्या किया बहन तुमने? सॉरी दीदी, मैंने तुझे कैटवॉक शूट करने के बोला, तूने मेरी हड्डी तोड़ दी है। मैंने तो तुझे कैटवॉक करने के लिए बोला, कैटवॉक शूट करने के लिए बोला था, तूने मंकी वॉक क्यों शूट किया? कहाँ से सीखा मंकी वॉक?